हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, अगर इंडोर में आवाज़ आती है, कट कट की साउंड आता है, तब आप वहाँ पे क्या चेकआउट करें, और आपके सामने भी अगर ये फॉल्ट आ रहा है तब आप उसको कैसे चेकआउट कर सकते हैं। तो आपको कहना है इस वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा वॉच करना है, जिससे कि मैं आपको जो इन्फॉर्मेशन दूँ वो आप अच्छे से समझ आ जाए। इसमें 2-3 रीज़न होते हैं आवाज़ आने की, कि आवाज़ क्यों आती है, क्या रीज़न होता है। अगर आपके सामने भी ये फॉल्ट आ रहा है तब आप आसानी से उसको ट्रेस कर सकते हैं। सबसे पहले आपको चेकआउट करना है कि वहाँ पे आपका जो एसी है, अगर स्टेबलाइज़र है तो आप स्टेबलाइज़र को चेकआउट करें कि वो जो आउटपुट निकाल रहा है वो ठीक निकाल रहा है या नहीं। अगर स्टेबलाइज़र जो होता है उसकी रिले कट कट की आवाज़ करती है तो इस कंडीशन में क्या होता है, रिले फॉल्टी हो जाती है और स्टेबलाइज़र की रिले फॉल्टी हो जाती है। इसी वजह से वहाँ पे साउंड बहुत आता है और कट कट की आवाज़ आती है। वो इसलिए आती है क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, वोल्टेज ज़्यादा आते हैं, इस वजह से ये दिक्कत होती है। अगर आपके स्टेबलाइज़र नहीं लगा है और जो स्टेबलाइजर नहीं लगा है, डायरेक्टली आपने पावर प्लग दिया है, ठीक है, पावर में इंडोर का जो सप्लाई देते हैं, तो वहाँ पे क्या है, वहाँ पे अगर वो डायरेक्ट दिया है तो वहाँ पे भी आपको वोल्टेज चेकआउट कर लेना चाहिए कि 220 से 230 वोल्टेज होना चाहिए एसी, ठीक है। अगर वहाँ पे वोल्टेज ज़्यादा निकलते हैं तो इस वजह से आपकी पीसीबी कट कट की आवाज़ करती है। एक तो ये होता है। सबसे पहले आपको चेकआउट करना है कि वो जहाँ पे आप इंडोर है, जहाँ पे एसी है, सप्लाई को चेकआउट करना है कि सप्लाई ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर सप्लाई ज़्यादा होगी तो इस कंडीशन में आपका जो पीसीबी है वो वहाँ पे कट कट की साउंड आएगा, और आपका स्टेबलाइजर फॉल्टी है तब भी वहाँ पे कट कट की साउंड आएगा, ठीक है। तो आप इस चीज़ को सबसे पहले वोल्टेज को चेकआउट करें। सेकंड नंबर पे आपको चेकआउट करना है कि जहाँ पे हम इंडोर की सप्लाई देते हैं, ठीक है, वो तो हमने दे दी, और जो सप्लाई जैसे कि जो रिले होती है वहाँ पे हम सप्लाई लगाते हैं, ठीक है, रिले में जो थिम्बल लगाते हैं आपको वो चेकआउट करना है कि अगर वो लूजिंग होंगे तो बार बार टच होंगे, तो इस वजह से भी ये दिक्कत आती है। तो वहाँ पर क्या है, लूजिंग नहीं रहना चाहिए, जो आपका कनेक्टर होता है वहाँ पर लूजिंग नहीं होना चाहिए। अगर लूजिंग हुई तो इस कंडीशन में भी आपका वहाँ पर बार बार सप्लाई आएगी जाएगी, तो इस वजह से भी कट कट का साउंड आएगा। थर्ड में आपको नोट करना है कि जहाँ पे हम जो बीप पीसीबी में एक अलार्म लगा होता है, बीप का साउंड आता है जब हम रिमोट से ऑपरेट करते हैं एसी को, तो ऑन ऑफ करते हैं या टेम्परेचर अप डाउन करते हैं या फिर मोड चेंज करते हैं, जो बीप का साउंड होता है। तो वहाँ पे क्या है, आपको चेकआउट कर लेना है कि अगर वो फॉल्टी हो जाता है, शॉर्ट हो जाता है, इस वजह से वहाँ पे कंटिन्यू आवाज़ आती है, तो आप उसको चेकआउट कर लें कि वो फॉल्टी तो नहीं हो गया। अगर वो फॉल्टी हो गया तो आप उसको रिपेयर करें और उसको रिप्लेस कर दें, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। फोर्थ में आपको चेकआउट करना है कि उसमें जो पीसीबी लगी होती है इंडोर यूनिट में, ठीक है, चाहे वो इन्वर्टर मॉडल हो या फिर नॉन इन्वर्टर हो, तो वहाँ पे क्या है, अगर उसकी रिले शॉर्ट हो जाती है, जैसे कि अगर रिले शॉर्ट होगी तो वहाँ पे क्या है, कट कट का साउंड आता है। ये ज़्यादातर फॉल्ट आता है कि आपकी रिले पीसीबी की जो है वो फॉल्टी हो जाती है, तभी ये फॉल्ट होता है। तो आपको क्या है, इस रिले को चेकआउट करना है कि रिले शॉर्ट तो नहीं है। अगर रिले शॉर्ट होती है तो इस कंडीशन में आपका वहाँ पे साउंड होगा, कट कट की आवाज़ आएगी, तो आपके इंडोर में से आवाज़ आती है। अदरवाइज़ अगर ये सब कुछ ठीक है उसके बाद भी आवाज़ आ रही है तो आपका हो सकता है ब्लोअर कहीं से टच होता हो, या फिर ब्लोअर का जो बुश है वो जंग खा गया हो, इस वजह से भी वहाँ पे आवाज़ आती है। तो आपको स्टेप बाय स्टेप ये सारी कुछ चेकआउट कर लेना चाहिए, ठीक है। क्योंकि अभी यहाँ पर फॉल्ट आया था तो मैंने सोचा आपको भी गाइड कर दूँ, क्योंकि इसमें भी आवाज़ आ रही थी। इसमें जो फॉल्ट है वो सिर्फ रिले का फॉल्ट है, इसकी भी जो पीसीबी है, ये जो पीसीबी में रिले लगी होती है इसमें फॉल्ट है, क्योंकि ये ख़राब हो गई, इसी वजह से साउंड आ रहा है। और ये ख़राब क्यों होती है, इस वजह से ख़राब होती है कि वोल्टेज बहुत ज़्यादा अप डाउन होते हैं, तभी ये दिक्कत आती है। तो आपको ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप चेकआउट कर लेना है। मोस्टली अगर ये आवाज़ की मतलब प्रॉब्लम नहीं है तो हो सकता है ब्लोअर में आपका कहीं हो, क्योंकि बुश जंग खा जाते हैं तब आवाज़ करता है, चें चें के की ऐसी आवाज़ होती है। और बाकी अगर बॉडी आपकी जैसे कि एसी ओल्ड है तो आपकी बॉडी थोड़ी डैमेज है तो वो भी आवाज़ करती है। तो आप अपने हिसाब से देख लें, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर न्यू विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो।